एलर्जिक खांसी जनरली मौसम बदलने से होती है या दिन में रात में समय परिवर्तन से होती है। कभी भी एंटीबायोटिक का प्रयोग बिना चिकित्सकीय सलाह के नहीं लीजिएगा। हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल लाइफ तक 07 पे। और आज हमारे साथ बहुत ही खास मेहमान जुड़ रहे हैं पल्स हॉस्पिटल रांची से, जिनसे आज हम लोग बात करने वाले हैं सर्दी और खांसी पे, जो कि सबसे कॉमन बीमारी है आजकल इंडिया में। और खास करके मौसम बदलने के जैसे जैसे आजकल मौसम बदल रहा है, उससे काफी हर घर में सर्दी और खांसी बढ़ती ही जा रहा है। तो इसी के सबसे हम लोग आज बात करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। स्वागत है आपका हमारे चैनल पे। नमस्कार, मैं डॉक्टर अत्रि गंगोपाध्याय, छाती रोग विशेषज्ञ। सर, सबसे पहले हम लोग आपसे जानेंगे कि खांसी क्या है, और अभी रिसेंट मौसम जो चेंजेस हो रहा है उसमें जो खांसी लोगों को बढ़ते जा रहा है, इसका मेन कारण क्या है? खांसी एक शरीर का प्रोटेक्टिव मैकेनिज्म होता है। जैसे हम लोग सांस लेते हैं, नाक से या मुंह से अगर अंदर कुछ ऑब्जेक्शनेबल घुस जाए तो हमारा फेफड़ा या हमारा शरीर खांसी के रास्ते उसको बाहर करने का कोशिश करता है। लेकिन अगर खांसी कभी ज्यादा हो जाए तो ये बीमारी का भी लक्षण होता है। बदलते मौसम में तेजी से बदलते तापमान या बदलती हुई नमी से हमारे शरीर में एलर्जी क्रिएट हो सकती है। इससे भी इस तरह की खांसी हो सकती है। तो अगर हम बात करें, खांसी कितने प्रकार की होती है? खांसी सूखी खांसी होती है जो एक इरिटेशन की तरह होती है, और कभी कभी फेफड़ा के अंदर अगर कफ जम जाए तो उसके निकालने के लिए गीली खांसी होती है, जिसमें बलगम भी बाहर निकलता है। एलर्जिक खांसी जनरली मौसम बदलने से होती है या दिन में रात में समय परिवर्तन से होती है। तो ये कुछ खांसी के प्रकार। तो अगर हम बात करें सर्दी और खांसी को ठीक होने में कितना टाइम लगता है, और क्या इससे बीमारी भी कोई हो सकता है क्या? खांसी एक तरह से बीमारी का लक्षण होता है। अगर ये इन्फेक्टिव या फैलने वाली बीमारी होती है तो कभी कभी बिना इलाज का ये ठीक नहीं होता है। अगर बाहर से कुछ अंदर आके इरिटेट कर रहा है तो ये 1-2 दिन में ठीक होता है। अगर बदलते मौसम की खांसी है तो कभी कभी अपने आप 3 से 5 दिन में सेटल हो जाता है। सर, अगर हम बात करें, देखते हैं कि हमको रात में खांसी ज्यादा बढ़ जाता है, सर्दी खांसी बढ़ती है, इसका रीजन क्या है, क्यों ऐसा होता है? जो लोग शहर में रहते हैं उनके लिए 3 कारण होती है। दिन और रात में तापमान में काफी अंतर होती है, 1 नंबर कारण। दूसरा, दिन और रात में पोल्यूशन लेवल्स में काफी अंतर होता है, दूसरा कारण। तीसरा, कहीं ना कहीं आधुनिक जमाने में एसी का प्रयोग बढ़ा है, तो ये भी कहीं ना कहीं घर के अंदर के वातावरण में काफी बदलाव लाती है। तो ये 3 कारण से दिन या रात में खांसी में बदलाव देखी जाती है। सर, हम बात करें कोल्ड जो होता है वो इन्फेक्शन चेस्ट में कब करता है? कोल्ड या जुकाम, कृपया याद रखिएगा, 70 से 90% वायरस कराती है, बाकी कुछ ही % बैक्टीरिया कराती है। वायरस या बैक्टीरिया जर्म्स होते हैं जो इतने छोटे होते हैं कि हम लोग अपने आंख से इन्हें देख नहीं सकते हैं। इनको देखने के लिए अलग से मशीन चाहिए जिसको माइक्रोस्कोप बोलते हैं। बैक्टीरिया से भी छोटा वायरस होता है। बदलते मौसम में अधिकतर खांसी या जुकाम वायरस के द्वारा होता है, जिसमें कोई स्पेसिफिक इलाज भी नहीं चाहिए। शरीर को आराम देने से केवल 5-7 दिन में ये ठीक भी हो जाता है। अगर हम बात करें, कफ अगर ज्यादा बन रहा है तो उसका कारण क्या है, और जब ज्यादा कफ बन जाता है तो उसको निकालेंगे हम कैसे? अगर कफ ज्यादा बन रहा है तो कहीं ना कहीं इसके पीछे कोई बैक्टीरियल इन्फेक्शन होती है। वायरस के तुलना में बैक्टीरिया ज्यादा भयानक इन्फेक्शन कराती है। कभी कभी ये फेफड़े के अंदर गड्ढे बनाते हैं जिसमें इस तरह का कफ पैदा होता है। इनको मारने की दवा को एंटीबायोटिक बोलते हैं, जो बैक्टीरिया के प्रकार के हिसाब से दिया जाता है। सर, अगर हम बात करें, इसके लिए कौन सी दवा सबसे अच्छा होता है, और क्या इसकी दवा बिना डॉक्टर के हम ले सकते हैं? मैं आपके लैपटॉप के जरिए सबसे पहले सभी दर्शकों को निवेदन करूंगा हाथ जोड़ के, कभी भी एंटीबायोटिक का प्रयोग बिना चिकित्सकीय सलाह के नहीं लीजिएगा। कभी कभी ऐसे बीमारी में अगर एंटीबायोटिक दिया गया जिसमें इसकी जरूरत नहीं थी, तो भविष्य में होने वाली बीमारी को हम लोग एंटीबायोटिक से मजबूत बना दे रहे हैं।
कि भविष्य के कीटाणु पता चला एंटीबायोटिक से नहीं मरेंगे, एंटीबायोटिक को हरा देंगे। इसीलिए बिना चिकित्सकीय लिखित सलाह के कभी भी एंटीबायोटिक नहीं लेंगे। अगर एंटीबायोटिक लेंगे चिकित्सकीय सलाह से तो उसको समय में पूरा करेंगे। एंटीबायोटिक का डोज एंड ड्यूरेशन होता है, अगर उसको अधूरा रखेंगे तो उसमें परेशानी हो सकती है। सर अगर हम बात करें अभी रिसेंट टाइम में जो आपके हॉस्पिटल में जो पेशेंट आए हैं उनमें सबसे ज्यादा किस एज के ग्रुप के लोग ज्यादा इन्फेक्टेड हो रहे हैं? इन्फेक्शन बुजुर्गों में अधिक होती है, जिनको शुगर की बीमारी है अनियंत्रित उनमें अधिक होती है, जो नवजात शिशु कम वजन के थे या समय से पहले जन्मे थे उनको बचपन में ज्यादा होता है। तो ये 3 एज ग्रुप के मरीज मैं सबसे ज्यादा देख रहा हूँ इस समय। सर हम बात करें जिनको सर्दी और खांसी है तो उन लोग के लिए डाइट में क्या खाएं और क्या ना खाएं? किसी भी मरीज अगर लगातार सर्दी खांसी से भुगत रहे हो तो कहीं ना कहीं उनके इम्यूनिटी या शरीर में प्रोटीन की मात्रा में कमी रहती है, तो उनको ऐसा कुछ खाना पीना होना चाहिए जिसमें शरीर में प्रोटीन बने, 1 नंबर। दूसरा, ताजे फल जरूर खाइए जो उस मौसम के लिए बना हो। हम लोग जब बच्चे थे आम ग्रीष्म का फल था, अभी एग्रीकल्चर रिवॉल्यूशन से जेनेटिक मॉडिफाइड करके 12 महीना आम मिल रहा है। तो ऐसा नहीं करिए, जो फल जिस ऋतु के लिए बनी हुई है उस फल को उसी ऋतु में खाइए। दूसरे समय अगर आप उसको बहुत शौकीन हो तो स्वाद चखिए, खाइए मत। तो ये 2 खाने का नियम अगर आप मानिएगा बहुत हद तक आप मौसम में होने वाले समस्या से बचिएगा। सर अगर हम बात करें हमारे दर्शकों को कुछ हेल्थ टिप्स देने के लिए ताकि वो कैसे करें कि उनको सर्दी खांसी ना हो, तो आप क्या बताना चाहिए? ब्रीथिंग एक्सरसाइज एंड फिजिकल एक्सरसाइज जो हमारे भारतीय संस्कृति में बहुत प्राचीन समय से चली आ रही है, कृपया उन पे भरोसा रखिए। प्राणायाम, योगासन, ये भारत का दुनिया का देन है। प्राणायाम योगासन सीखने का कोशिश करिए। सांस का परेशानी, खांसी का परेशानी अपने आप कम हो जाइएगा। शरीर को हिलाते डुलाते रहिए। अगर आपको ऊंची मंजिल में लिफ्ट का प्रयोग कर रहे हैं, रोज 2 मंजिल सीढ़ी से चढ़ने का कोशिश करिए, बाकी में लिफ्ट लीजिए। ये छोटे छोटे नुस्खे आपको बहुत चीज से बचाएगी। लेकिन उससे भी बड़ा, धूम्रपान को पूरी तरह से ना बोलिए। आप धूम्रपान छोड़िए, अपने परिवार वालों को धूम्रपान छोड़िए, अपने सर्कल में मित्र मंडली हो गया, ऑफिस सर्कल हो गया, उनमें धूम्रपान छुड़ाइए, तो सांस की बीमारियां अपने आप कम हो जाएगी। थैंक यू सर हमारे साथ जुड़ने के लिए। धन्यवाद। अब सबका दिन शुभ।